जंगल में भयानक सूखा पड़ गया था। सारे जानवर भूख से मरने लगे थे। तभी एक दयालु तोते ने सबको देखा। वह उड़कर पास के तालाब में गया और बहुत सारी मछलियां पकड़ी। तोता मछलियां प्लेट में जमा करके सभी जानवरों के पास ले गया और सबको खाना खिलाया। धीरे धीरे सबकी भूख मिट गई और जंगल में फिर से खुशी लौट आई। लेकिन तभी तोता रोने लगा, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।